बोल रहे यार, देखा ना जो बोला मैं वही आ रहे था। बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम है कि गेमिंग करने का टाइम जब फायरिंग करते तो साउंड डिले प्रॉब्लम होता है। तो इसमें हम लोग वही टेस्ट करने वाला है, साउंड डिले होगा कि नहीं। ठीक है, ओके गाइस, तो फिलहाल अभी देख सकते हो हम लोग इधर फ्री फायर ओपन कर लिया। अगर मैं बताऊँ तो फ्री फायर खेल रहा था इस ईयरबड के साथ, तो इसमें मेरे को डिले का प्रॉब्लम सुनाई दिया। ठीक है, इसमें आप गेमिंग नहीं कर सकते हो।